there's no doubt that there's a fantastic atmosphere out here in the centre. I think we're in for some fun today. Out in the centre with me, Chris Broad is the match referee, MS Dhoni, the captain of India, and of course Mahela Jayawardene, the Sri Lanka's captain. He's got the coin. Up she goes. He's won it again. Well, you're having some luck with this coin. All you need to do is make sure you get another one ahead or win another game here. Well, in the past, I was losing quite a few, so I practiced some with the coin. But yeah, it's good, you know, to win the toss, especially on a track like this. Hopefully, we have not, you can say, misread the track. It looks like a good track to bat on. And hopefully, if you see the pass, it does a bit under the lights and it gets a bit slow. Right, what have you done with your side for this match? Well, we have just got one chain. Gautam Gambhir is fit, so it comes in place of Irfan Pathan. Apart from that, it's the same side. Any views on the sort of runs that you need batting first here to be comfortable? Well, you got to get a good start. And, you know, after that, you can really set the target in. You know, no point, you know, going into bat with a big score in mind, because, you know, a lot depends on the kind of start you are getting. So we'll get on to a good start, and in between, you can change the target. You know, at the 25th over mark, if you are off to a good start, you know, you can set at the 40th over maybe 210 or 220 runs, but it all depends on what kind of start you are getting. Right, good luck today. Thanks a lot. All the best. Mahela, lost the toss again. You would have preferred to bat it, I'm sure. Yeah, it looks a very good wicket. Usually, you know, it's good to bat on this and, you know, put runs on the board, but I think we need to bowl really well and, you know, try and keep them to a low score. When you say a low score, what, less than 200? I mean, 200, 225, even 250 would be gettable on this. I mean, these wickets have changed over the years. You know, the curators have changed, they've relayed them as well. So it is firm. So anything around 200, 225 is a good score to chase down. You've got a good, strong batting lineup. You've got some bowlers that are causing the Indians a lot of problems. You must be pretty confident. Yeah, I think we've been playing some really good cricket. You just need to continue to do that. I mean, you know, one-off games, you know, you might lose, but you shouldn't lose heart on that. And just keep doing the little things that we've been doing. Good atmosphere here. Good luck to you guys today. Right, well, there we are. Once again, the Indians have won the toss, and once again, they've decided to bat first. भारत ने आज टॉस जीता है और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया है. विराट कोहली, जिनके साथ गौतम गंभीर आज भारत ये टीम में वापस आए हैं. और बड़ी खबर यह है सभा की, भारत ने एक गेंदबाज को निकाल के उनके लिए जगह बनाई है. नमस्कार और स्वागत एक बार फिर से आप सभी लोगों का. बड़ा ही अहम मैच है भारत और श्रीलंका के बीच, तीसरा एक दिवसीय मैच. गौतम गंभीर की वापसी हुई है इस मैच में. पिछला एक दिवसीय मैच नहीं खेल पाए थे स्टिफ नेक की वजह से, पर अब पूरी तरह से फिट. और उनके साथ हैं युवा प्लेयर विराट कोहली. छबिन डावास भी लौट चुके हैं अब श्रीलंका की टीम में. पिछले मैच में दिलहारा फर्नांडो को जगह मिली थी, छबिन डावास इंजर्ड थे जिसकी वजह से वो नहीं खेल पाए थे. पर आज एक बहुत बड़ा परिवर्तन यह है कि गौतम गंभीर की वापसी की वजह से भारतीय टीम सिर्फ चार बॉलरों के साथ मैदान में उतर रही है. इरफान पठान इस टीम में मौजूद नहीं है. और आज टॉस जीतकर, जैसा कि दिबाय ने कहा, पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया है. और निर्णय इस वजह से लिया है क्योंकि इस विकेट पर उतनी ज़्यादा घास नहीं है, तो ये माना जा रहा है कि नमी उतनी ज़्यादा नहीं होगी, ज़्यादा मदद मिलेगी नहीं यहाँ पर पेस बॉलर्स को. और कोशिश यही होगी भारत की कि एक अच्छी शुरुआत मिले ताकि एक बड़ा स्कोर खड़ा किया जाए. जी बिल्कुल, अगर आप कहना चाहते हैं कि भारत की यह चयन सही थी या नहीं और भारत के या ये डिसीशन सही थी या नहीं, ये आप इन नंबर्स पे फोन करके हमारे साथ जुड़ के अपनी टिप्पणी दे सकते हैं इस मैच के बारे में. 01202488102103104. छबिन डावास अपने 400वें विकेट की तलाश में पहली गेंद करते हुए इस तीसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय की. स्ट्राइक पर विराट कोहली, इसे लेग साइड पे खेल दिया है. चार रन जा सकता है, ये देखना पड़ेगा ये रन दिए जाएंगे या लेग बाय. बिली डॉक्टरोव का इशारा, पहले रन भारत के लिए लेग बाय के रूप में. और सभा, एक रोचक चीज यह है कि पहले मैच में सबसे पहले स्ट्राइक लिया था गौतम गंभीर ने और दूसरे ही बॉल पे बोल्ड हो गए थे, तो शायद इसी वजह से आज उन्होंने विराट कोहली को स्ट्राइक लेने दिया है पहले. ये भी हो सकता है देवायन के पिछला मैच नहीं खेला था गौतम गंभीर ने, तो चाहते हैं थोड़ा बहुत दूसरे एंड पर खड़ा होकर विकेट को देख लिया जाए किस तरह की गेंदबाजी हो रही है. विराट कोहली ने पिछले मैच में अच्छी बल्लेबाजी की थी. दोनों ही दिल्ली के प्लेयर हैं, एक दूसरे के बल्लेबाजी को ठीक तरह से समझते हैं. यहाँ पर देखना यह है कि ये कॉम्बिनेशन भारत के लिए काम करता है कि नहीं. अच्छी गेंद इस बार छबिन डावास की. पिछली गेंद जो कि लेग बाय चार रन मिला था भारत को गिरने के बाद अंदर आ गई थी, इस बार बाहर निकाला राइट हैंडर के लिए. और यही विशेषता है छबिन डावास की गेंदबाजी में, ज़्यादा गति नहीं है.
लाइन काफ़ी अच्छी और वहीं से बॉल को हिलाने की काबिलियत। और हमने जैसा पिच रिपोर्ट में देखा कि संभवतः ये सबसे अच्छा पिच रहेगा इस सीरीज का अब तक। इस बार खेल दिया है बहुत ही शानदार शॉट, चार रन, कोई मौका नहीं फील्डर के पास। काफी स्ट्रॉन्ग लेग साइड फील्ड है, उसके बावजूद इसे इतनी आसानी से निकाला विराट कोहली ने। दर्शनीय शॉट ये विराट कोहली का, एक मिड विकेट वहां मौजूद, उसके साथ साथ एक स्क्वायर लेग मौजूद, और उस क्षेत्र से शॉट को खेला, बॉल को आने दिया अपने बल्ले तक, और उसके बाद अंतिम समय में कलाइयों का उपयोग किया, बेहतरीन तरीके से शॉट को खेला और खाता भी खोला विराट कोहली ने। आज बल्ले से निकले पहले रन विराट कोहली के नाम, भारत का स्कोर चार गेंदों के बाद 9। अंदर आई थी लेकिन काफी ऊपर लगी, तो पहले ओवर के बाद भारत का स्कोर बिना किसी नुकसान के 9 रन। नुवन कुलसेकरा, जिन्होंने काफी अच्छी गेंदबाजी की है इस सीरीज में, खासकर टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों को काफी परेशान किया है। पहले ही बॉल पर बाहर आ गए थे गौतम गंभीर, रनआउट होने का चांस बन सकता था, बहुत जल्दी रन लेना चाह रहे थे, वहां पर एक फील्डर मौजूद तिलक रत्न दिलशान, बड़ा ही अजीबो गरीब अंदाज ये गौतम गंभीर का, ये देखिए बहुत ज्यादा बाहर आकर इस शॉट को खेला, और शानदार पोजीशन में थे तिलक रत्न दिलशान, बाल बाल बचे, कोई चांस नहीं था अगर विकेट बॉल जो है अगर विकेट पे लगती तो। वो इस बार एज किया था लेकिन देख के ऐसा ही लगा कि जयवर्धने से थोड़े से पहले गेंद पड़ी थी, पर कुलसेकरा तीसरी बार लगातार गंभीर को थोड़ी सी परेशानी में जरूर डाला था उन्होंने। यहां पे बहुत ही खूबसूरत शॉट विराट कोहली का, सनत जयसूर्या उसके पीछे दौड़ रहे हैं और यकीनन गेंद को बाउंड्री लाइन के अंदर रखेंगे। इतने में देखते हैं भारत कितने रन यहां पे ले सकती है। जयसूर्या 39 साल के और उन्होंने 3 रन तक रखा भारत के। कोहली की बड़ी कॉन्फिडेंट शुरुआत, पहले ओवर में एक बेहतरीन क्लिप करके शॉट खेला था लेग साइड में, और इस बार पहले ही बॉल पर पैर बाहर निकाला, अच्छे बैलेंस के साथ इस शॉट को खेला, सिर्फ टाइम किया कवर ड्राइव, जल्दबाजी नहीं दिखा रहे हैं यहां पर विराट कोहली, वेट करके शॉट्स खेला है अभी तक, और यही सही अप्रोच जहां तक इस विकेट पर खेलने का सवाल है। इस बार एक रन का मौका है, थ्रो अगर लगता स्टंप्स पे तो जरूर मुश्किलों में पड़ सकते थे विराट कोहली। बहरहाल चार ओवर के बाद भारत बिना किसी विकेट के 20 रन। इस बीच शानदार शॉट ये विराट कोहली का, और तब भी मैं यही मानता हूं कि इस वक्त जो हालत है भारतीय टीम की, 6 बैट्समैन और 5 बॉलर के साथ ही उनको मैदान में उतरना चाहिए था, और इरफान पठान की जगह बनती है। जयवर्धन यहां पे जानते हैं कि भारत अच्छी शुरुआत की तरफ अग्रसर है। अच्छी गेंद ये, बाहरी किनारा, फाइन, बहुत ज्यादा फाइन, और किस्मत साथ दे रही है यहां पर विराट कोहली का, एक और बाउंड्री यहां पर। जी हां, बहुत अच्छे बल्लेबाजी कर रहे हैं कोहली, लेकिन इस बार थोड़ी सी जरूर परेशानी में। बस एक राज्य उन्होंने खासकर शुरुआती ओवर्स में बहुत अच्छी गेंदबाजी की है सीरीज में, लेकिन यहां पे परिस्थितियां थोड़ी सी अलग हैं। ये बहुत ही शानदार शॉट, यहां पे मौका जरूर है और बहुत अच्छा प्रयास जयसूर्या का, लेकिन
बॉल को रोकने में नाकाम, एक और चौका भारत के खाते में। विराट कोहली फिर से बहुत ही बढ़िया शॉट, अच्छे फॉर्म में इस समय विराट कोहली, 25 रन पर पहुंचे, प्रयास जरूर किया था, शानदार कमिटमेंट समय जयसूर्य का, थोड़ा बहुत क्रैम्प हुए थे विराट कोहली पर, बेहतरीन तरीके से उस बॉल को स्क्वीज आउट करके उस शॉट को खेला, कोशिश जरूर पर असफल, ज्यादा ही आगे डावी लगा दिया यहां पर समय जयसूर्य ने। सात ओवर के बाद भारत 36 बिना किसी नुकसान के। इस ओवर के बाद आपके साथ होंगे पदम और मनिंदर। और ये तुषारा मेंडिस मुरलीधरन, शायद इनका इकोनोमेट आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, क्यों ये दोनों मेंडिस और मुथैया मुरलीधरन इतने घातक। विकेट तो चटकाते हैं मनी और तेजी से रन ले लिया है, डायरेक्ट हिट और सवाल पूछा गया है। मेरा पहला इंप्रेशन, विराट कोहली इज बैक टू द पवेलियन। आमतौर से हमने देखा है डायरेक्ट हिट्स बहुत ही करीबी मामले रहते हैं, और अगर विराट कोहली की रनिंग बिटवीन द विकेट देखें, उनकी एक आदत है कि वो बैट सीधा नहीं लेके जाते बल्कि साइड की तरफ उनका बैट रहता है, और यहां पर ऐसा लगता है जैसे कि क्रीज में नहीं पहुंचे थे। बहुत ही जबरदस्त फील्डिंग वहां पर चमारा सिल्वा की। जी हाँ, जैसा कि कोचेज आपको सिखाते हैं, जितनी जल्दी आप गेंद को रिलीज करेंगे, ये देखिए बेल्स मनी, एक टच एंड गो हो सकता है या नहीं, क्योंकि बेल्स स्टंप्स पे से उखड़नी जरूरी। लेकिन क्या किया है विराट कोहली ने, यही हम बात कर रहे थे कि अपनी जिम्मेदारी को समझना होगा। इस तरह से रन लेते हुए आप रन आउट हो गए, इतना बढ़िया बैटिंग का मुजाहरा हो रहा था, आउट, और एक ही तरीका लग रहा था आउट होने का, बॉलर तो आउट कर नहीं सकता, एक ही तरीका है कि खुद ही आउट हो जाए, और वही किया यहां पर विराट कोहली ने। और बहुत बड़ा झटका मैं कहूंगा ये भारत के लिए, क्योंकि इतनी बढ़िया फॉर्म में लग रहे थे, इतनी बढ़िया लय में लग रहे थे। ये देखिए शॉट खेला, माना कि एकदम से डिसाइड कर लिया था कि रन लेना है, मगर ये देखिए किस तरीके से बिना समय वेस्ट किए उसी पोजिशन से थ्रो करना, और यही एक हार और जीत के बीच, यही एक रन आउट या नॉट आउट के बीच का फर्क बन जाता है। विराट कोहली खेले तो अच्छा, 25 रन बनाए, लेकिन बहुत बड़ा झटका भारत के लिए, 39 पर 1। युवराज सिंह नंबर 3 पर बल्लेबाजी करने आए हैं, और यह पॉजिटिव माइंडसेट को दर्शाता है मनी। सही नीति भी है मुझे लगता है, क्योंकि युवराज सिंह मेंडिस के विरुद्ध इतना बढ़िया नहीं खेले, इसके बारे में इस ओवर के बाद भी हम बात करते रहेंगे। 40 एक विकेट पर 9 ओवर्स के बाद भारत। नंबर 3 पर बल्लेबाजी करने आए हैं वो खिलाड़ी जो वर्ल्ड के चुनिंदा बेहतरीन स्ट्रोक मेकर्स में गिने जाते हैं, युवराज सिंह। और मनी, आप उनके नंबर 3 पर आने की कल से पैरवी करें। देखिए, क्योंकि बहुत जरूरी है इससे पहले कि अजंता मेंडिस बॉलिंग करने आ जाए, उससे पहले अगर थोड़ा सा वक्त बिता लें पिच के ऊपर, तो पिच का जो उछाल है, जिस स्पीड से बॉल आ रही है, उसका अंदाजा हो जाएगा, तब आसान हो जाएगा अजंता मेंडिस को भी फेस करना। क्योंकि कई बार क्या होता है, एक बॉलर अगर आपको लगातार आउट करता चला आए तो एक दबाव सा बन जाता है साइकोलॉजिकली बैट्समैन के ऊपर। 6100 से ज्यादा रन, 36 की औसत से रन बनाए, स्ट्राइक रेट बेहतरीन 87, लेकिन जिम्मेदारी को समझते नहीं है, क्योंकि कई मैचेस उन्होंने जिताए हैं भारत को। लेकिन देखिए, पहले बैकफुट पर गए थे, शॉट खेला था, और बैकफुट से फ्रंटफुट पर आने में जो समय लगा, उतना ही डिस्टेंस रह गया जिससे कि वो रन आउट हुए। दिलशान आज के दिन स्पेक्टेकुलर रहे हैं फील्ड में। ये देखिए मनी, इसकी आप बात कर रहे थे, मगर सीधा भी बैट ड्रैग करते थे मनी, थोड़ी सी दिशा उन्होंने बदली, और वही रन आउट होने और न होने के बीच का फर्क बन जाता। ये देखिए, अगर सीधा ड्रैग करते बैट को, यहां पर बहुत करीबी मामला, आउट, अक्रॉस करने खेलने की कोशिश वहां पर गौतम गंभीर की, और आज शुरू से ही उस लय में नहीं लग रहे थे जिस लय
से खेलने के लिए जाने जाते हैं गौतम गंभीर, और ये बहुत बड़ा झटका मैं कहूंगा भारत के लिए। ऐसा लग रहा था जैसे पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, लेकिन गलत डिसीजन। ये रिवाज है मुझे लगता है श्रीलंका में, क्योंकि अशोका डिसिल्वा हमेशा परेशान रहते थे लेफ्ट हैंडर्स के विरुद्ध। उन्होंने जितनी बार सौरव गांगुली को बॉल को लेग स्टंप के बाहर पिच होते हुए एलबीडब्ल्यू करार दिया है, शायद किसी भी और अंपायर ने नहीं दिया। अनलकी कह सकते हैं अपने आपको गौतम गंभीर, 8 रन बनाकर वापस पवेलियन, 40-2 भारत। एशिया कप में फाइनल में फ्लॉप शो रहा उनका जनता मेंडिस के सामने, उसके बाद दो मैचेस में कुछ कर नहीं पाई है। देखिए दो शतक जो उन्होंने अपने करियर के लगाए हैं, दोनों ही हाल ही में पाकिस्तान में लगाए गए, और फिर वो पारी जो 84 रन की पाकिस्तान के खिलाफ खेली, तो बहुत ही जबरदस्त फॉर्म में थे, फाइनल में आके मेंडेस को झेल नहीं पाए, और ये एक भाग्यशाली शॉट, 4 रन मिले पर खतरनाक हो सकता था क्योंकि कंट्रोल में बिल्कुल नहीं थे इस शॉट के। क्या बिल्कुल कंपल्सिव होकर है, और जब ऑप्शन के बाहर गए तो उनको छोड़ने में असुविधा नहीं होती, लेकिन जब शरीर पर बॉल आता है यहाँ डिफेंड करते हैं, हालांकि बॉल काफी ऊंचा, कोई जरूरत नहीं थी, बिल्कुल सही के भाग्यशाली के फील्डर के हाथ में नहीं गई, वन बाउंस बाउंड्री, हर रन गिना जाता है लेकिन थोड़ा सही अपने पर रखना होगा। यहां पर एक आधा विकेट भारत के लिए खतरनाक हो सकता है। आसान रन, कोई मौका नहीं फील्डर के पास, पर अशोक एक थंब रूल माना जाता है हुक करने का, कि जब आप बाएं हाथ के बल्लेबाज हैं तो आपके बाएं कंधे के ऊपर अगर बॉल निकल जाए तो उसे वहां से कंट्रोल करके मारना बहुत मुश्किल, ये तो कंधे के कहीं ऊपर, सिर के ऊपर बॉल थी। या बिल्कुल ये ऐसा होता है जो खिलाड़ी आमतौर पर कंफर्टेबल नहीं होता। मैंने इनको 2 महीने कोचिंग की है नेशनल क्रिकेट अकेडमी में, और लगातार हम शॉर्ट पिच बॉल की प्रैक्टिस करते थे, ऐसा लगता है कि सही प्रैक्टिस नहीं हुई या सही कोचिंग नहीं हुई, मैं नहीं जानता हूं, लेकिन ये उनकी कमजोरी हमेशा दिखाई देती है। भारी किनारा, और इसी के साथ युवराज सिंह आउट, और बहुत बड़ा झटका कुलशेखरा ने, एक और झटका भारत को, और युवराज सिंह एक बार फिर जल्दी आउट होकर पवेलियन लौटते हुए 14 ओवर के बाद 62-3 भारत, और चिंता का विषय भारत के लिए, भारत के लिए परेशानियां बढ़ती हैं। बहुत ही खराब शॉट युवराज की, एक ही स्लिप, वो भी फ्लाई स्लिप पड़ा था और उसी के हाथों में बॉल खेल दिया, ऐसा तो आप टेस्ट मैचेस में नहीं देखेंगे, और बॉलर की तारीफ पूरी तरह से करनी होगी कि किस तरह से सेटअप किया ये ऑफ कटर, जो कि एक बाएं हाथ के लिए लेग कटर, कितना बढ़िया बॉल निकला और बिल्कुल दूर से खेले शरीर के, और देखिए तीसरे स्लिप पे खड़े थे, सीधा गोदी में डिलीवर कर दिया बॉल युवराज ने। क्या रतुल, काम आमतौर पर ऐसा होता है जब आपकी फॉर्म अच्छी नहीं चलती, कहते हैं कंगाली में आटा गीला, और मनिंदर सिंह बार बार बोलते हैं कि जब आपका तकदीर अच्छी नहीं चलती तो ऊंट पर बैठे तब भी कुत्ता काटे, तो लगभग वैसी अवस्था, लेकिन 62 भारत युवराज आउट होकर पवेलियन लौट गए। चौदह ओवर के बाद भारत 62-3 फिर छकाया सुरेश रायना, चमिंदा वास, और युवराज के विकेट के बाद चढ़कर गेंदबाजी करते हुए भारत पर दबाव लगातार बढ़ता है। भारतीय टीम के लिए यहां से उभरना इतना आसान नहीं होगा। युवराज एक बार फिर उनकी तकनीक आड़े आई, बॉल सीम कर बाहर गई, इन कटर और एक साधारण कैच, सीधा जयवर्धने के हाथ में, दाद देनी हुई जयवर्धने ने, जिन्होंने फील्डिंग सजाई थी खास युवराज की, और युवराज के जाने के बाद आए हैं बद्रीनाथ, जिन्होंने बेहतरीन खेल का प्रदर्शन किया था, उनके लिए आज एक मौका अपने आप को स्थापित करना। बहुत अच्छी नीति रही है, मुझे तो लगता है कि बद्रीनाथ को नंबर 4 पर भेजा, क्योंकि रुक के खेलने वाले खिलाड़ी हैं, तजुर्बा है उनके पास, और पिछली पारी जो खेली बहुत ही संजीदगी से, मैच्योरिटी से पारी खेली उन्होंने, तो उसी से प्रभावित हुए हैं धोनी, और उन्हें आज पूरा मौका दिया है, और 35 ओवर पड़े हैं इस ओवर के बाद, तो आज जो मौका है स्टार बनने का, और जैसे मैं बार बार कहता आ रहा हूँ ये मैच जीतना है भारतीय टीम को तो अशोक कम से कम 270-275 रन तो चाहिए। थोड़ी सी मिस फील्डिंग लगती है, और 4 रन काफी देर के बाद चौका, बहुत बढ़िया शॉट सुरेश रैना की, हटके रूम बनाया और बहुत बढ़िया पंच। जी अपनी प्रतिभा के अनुसार, क्षमता के अनुसार बल्लेबाजी करते हुए, जरूरत एक अच्छी पारी की भारत को सुरेश रैना से, शॉर्ट पिच बॉल बैकफुट पर
जोर से दही अच्छे टाइमिंग के द्वारा, कोई मौका नहीं तिलक रखने, दिलशान के पास बढ़िया शॉट और यहां पे ये उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट, ताकत उनकी ऑफ साइड पे बेहतर खेल। हालांकि पूरी तरह से कंट्रोल में नहीं थे शॉट के सुरेश रैना, पर फिर भी दो रन आसानी से मिल गए 19 ओवर के बाद 73-3 भारत। करिश्माई गेंदबाज और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में जो तहलका मचाया है वो हालिया सालों में अद्वितीय है। अगर आप मुरलीधरन के भी प्रदर्शन पे नजर डालें या शेन वॉन जैसे गेंदबाज, वो भी शुरू शुरू में उतने सफल नहीं रहे थे जितने कि अजंता मेंडिस ने अपने पहले ही मैचेस में जो प्रदर्शन किया है। ये क्रिकेट के लिए लेकिन अच्छा है क्योंकि जिस तरह से जादू करते हैं अपनी उंगलियों के साथ बॉल के ऊपर, मजा आता है देखने में। और अच्छी पिच थी एशिया कप फाइनल में जहां भारत को भारत की उन्होंने 6 विकेट ली थी केवल 14 ही रन देकर। बद्री ने उन्हें काफी अच्छा खेला था दम्बुला में दूसरे एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय में, तो देखना पड़ेगा कि आज उनका क्या रवैया रहता है। बद्रीनाथ की कोशिश जो हमने पहले मैच में देखा था यही थी कि उनको बैट से खेलें, जो कि बेहतर तरीका है उन्हें खेलने का। इस बार बैट के फेस को खोल दिया, एक रन और ये 20 ओवर जब समाप्त हुए थे 76 था भारत का स्कोर, 8 ओवर की समाप्ति पर मुझे याद है 38 था भारत का स्कोर बिना किसी नुकसान के। अगले 12 ओवर में केवल 38 रन बनाए और 3 विकेट खो दिए भारत ने, जिससे कि अच्छा खासा दबाव इस समय है भारतीय टीम के ऊपर। जी हाँ, जहां तक आज भारत के बल्लेबाजी का सवाल है तो उनके पास एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज हैं, तो शायद वो काम आए आज। इसके बाद महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा जो कि बिल्कुल अच्छे फॉर्म में नजर नहीं आ रहे। अजंता मेंडिस के सबसे अच्छे प्रदर्शन और पिछले 3 मैचों में सबसे बढ़िया। इस बार सुरेश रैना ने उछाल दिया है, काफी दूर गई ये गेंद, 6 रन, सिर्फ दूसरा छक्का इस मैच का और काफी आत्मविश्वास मिलेगा उन्हें क्योंकि इससे पहले मेंडिस ने उन्हें भी बहुत परेशान किया है। बहुत जल्दी पिक किया था इस बॉल को, ऑफ स्पिन की थी उन्होंने और बहुत ही जल्दी उन्होंने पिक किया था, खेल दिया उसे मिड विकेट की तरफ। और शायद ये ऐसा भी हो सकता है एक नीति सी हो सुरेश रैना के मन में कि दबना नहीं है, प्रेशर में नहीं आना है बल्कि दबाव बनाना है, और ये भी एक नीति हो सकती है बैट्समैन की प्रेशर डालने की बॉलर के ऊपर, चाहे कितना भी बड़ा बॉलर क्यों ना हो लेकिन दबाव बनाना ही होगा। क्योंकि अगर उन्हें डिफेंसिव खेलते रहे और ये सोच लिया कि उनके ओवर निकाल दे तो फिर बॉलर, इस तरह के बॉलर हावी हो जाते क्योंकि इतनी ज्यादा वेरिएशन है उनके पास। इस बार काफी मैच्योरिटी दिखाई, एक छक्के के बाद आसानी के साथ एक रन लेके दूसरे छोर पे पहुंच गए। कई बार ऐसे बॉलर्स को खेलने का सबसे अच्छा तरीका है नॉन स्ट्राइकर्स एंड से। जी हाँ, मुझे याद है सुनील गावस्कर अक्सर ऐसा कहा करते थे कि फास्ट बॉलर को खेलने का सबसे बढ़िया तरीका कौन सा है, नॉन स्ट्राइकर एंड पर खड़े रहो। इस बार बद्रीनाथ आगे बढ़ के आए, कैच आउट, चमिंडा वास ने आसानी के साथ ये लपक लिया। अब तक बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे लेकिन ये क्या हो गया मनिंदर। हो, इरादा सही था, अच्छी अप्रोच के साथ आए थे और शायद कवच के ऊपर से खेलना चाहते थे लेकिन बहुत करीब आ गए बॉल के और वो जो एलिवेशन पाना चाहते थे वो एलिवेशन उन्हें नहीं मिली और सीधी हाथ में गई चमिंडा वास के। झटका बहुत बड़ा है, हालांकि बद्रीनाथ के अप्रोच को मैं गलत नहीं समझूंगा, लेकिन फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट विकेट जब एक अच्छी पार्टनरशिप हो रही थी। 6 पर आउट हुए बद्रीनाथ, 91-4 भारत। चौथे विकेट के पतन पर भारत के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी क्रीज पर आए हैं।
33 ओवर की समाप्ति पर 139 पर चार शानदार साझेदारी कप्तान धोनी और सुरेश रैना के बीच, और कमेंट्री बॉक्स में भी थोड़ा परिवर्तन, इस समय पदम और अशोक मल्होत्रा आपके सामने। पारी को अच्छा आगाज मिला था, अंजाम कैसा होगा ये इस पार्टनरशिप पर निर्भर करता है। सुरेश रैना का छठा अर्धशतक ओडीआईज में और बेहद ही इंपॉर्टेंट पारी ये कही जाएगी। अशोक, या ना केवल रैना के नजरिए से बल्कि भारत के नजरिए से, और इसी के साथ अर्धशतक की साझेदारी धोनी और रैना के बीच काफी महत्वपूर्ण साझेदारी, केवल 64 बॉलों में। और ये वैगन व्हील रैना का विकेट के चारों तरफ बल्लेबाजी की है, एक आक्रामक शॉट, एक छक्का जो उन्होंने मेंडिस को लगाया था और दबाव हटाया था भारतीय टीम से। और नजदीकी मामला हो सकता है, सुरेश रैना वापस पवेलियन लौटे। जिस चीज की हम बात कर रहे थे कि पार्टनरशिप हो चुकी है और अगले 6 से 8 ओवर भारत के लिए बहुत क्रूशियल, वहां पर निश्चित तौर पर गलत कॉलिंग कही जाएगी। बिल्कुल तालमेल का अभाव, और अभी आप बोल रहे थे कि टीम से खेलते हैं, कहीं ना कहीं वो जो तालमेल, दोनों अच्छे रनर हालांकि, और सुरेश रैना का स्लिप कर गए, एक बार चले और रुके और फिर कोई मौका नहीं। जब इस तरह का यस नो के बाद यस नो होता है तो फिर उसके बाद सॉरी को छोड़ के और कुछ नहीं, और निराशा रैना के चेहरे पर साफ दर्शाए दे रही है, क्योंकि बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे थे, आउट होगा पवेलियन लौटते हुए रैना। भारत 145/5 और बल्लेबाजी करने जो शख्स अभी आए हैं, रोहित शर्मा, उनके बारे में कहा जाता है कि वो 12 से 16 घंटे लगातार सो सकते हैं और जरूरत और दरकार भी इसी चीज की कि अगले 15 ओवर तक सो जाए विकेट पर। या लेकिन काफी आक्रामक बल्लेबाज, ये उनके 26 मैचों में 490 रन बनाए हैं 72 की स्ट्राइक रेट से, लेकिन जितना बढ़िया उन्होंने 2020 क्रिकेट खेला वो नहीं कर पाए। जिस तरह आउट हुए ये वो यस नो वाली बात, और उसके बाद कोई मौका नहीं वापस आने। उसके बाद एक अमेजिंग रिएक्शन देखने को मिला था सुरेश रैना की तरफ से, निश्चित तौर पर खुश नहीं थे, लेकिन एक बात तो कही जाएगी अशोक कि जो डग भरे थे, कम से कम एक मौका ऐसा भी लगा कुछ बल्लेबाज वहीं से यू टर्न ले लेते हैं, उन्होंने यू टर्न लिया नहीं। देखिए जो अच्छा रनर होता है उसको मालूम है कि चांस जरूर लेना है, और कमाल की बात यह है कि दोनों ही बेहतरीन रनर, एक बार झिझ के धोनी और गिरे और कहते हैं अच्छा तैराक ही डूबता है, और ये देखिए धोनी एक बार यस किया फिर रुके, तब तक देरी हो चुकी थी। और नॉन स्ट्राइकर के लिए आसान नहीं होता क्योंकि फील्डर उनके पीठ के पीछे होता है और उसको अपने स्ट्राइकर पर निर्भर करना होता है। बेहतरीन शॉट कवर के ऊपर से वन बाउंस पर रोहित शर्मा के बल्ले से 175/5 भारत। बेहतरीन शॉट महेंद्र सिंह धोनी के बल्ले से निकलता हुआ, कोई मौका नहीं किसी भी फील्डर के पास, उन्हें आप रूम देंगे तो निश्चित तौर पर आपका मर्डर निश्चित है। या रूम भी देंगे और फिर अगर आप उनकी टीम के साथ जाके नेट में गेंदबाजी करेंगे, उनकी टीम के लिए खेलेंगे, तो फिर आपके लिए काफी आसान हो जाता है, और दूसरा बड़ी आसानी थी। और ये पिछला शॉट जो इनसाइड आउट मारा था, और ये दूसरे का असली इस्तेमाल, ये पहली बार जो 72 की आप बात कर रहे हैं, ये कवर ड्राइव तो नहीं लेकिन अपने अंदाज का। अच्छी पोजीशन में इस समय भारत, दो साझेदारी बहुत ही इंपॉर्टेंट समय पर आई है भारत के लिए, पहले धोनी और रैना के बीच और इस बार धोनी और रोहित शर्मा के बीच। धोनी ने एक कप्तानी पारी खेली है, समझदारी के साथ बल्लेबाजी की है, पर अब वक्त आ गया है कि थोड़ा बहुत और एक्सेलरेशन देखने को मिले। एक और अर्धशतक धोनी के लिए, 23वां अर्धशतक धोनी के नाम, बड़ा ही अनकैरेक्टरिस्टिक पारी यहां पर विकेट के हिसाब से कंडीशंस के मुताबिक बल्लेबाजी की है। नंबर 6 पर आए थे बैटिंग करने के लिए, जो हालात में आए थे बल्लेबाजी करने के लिए, वहां से इस तरह का स्ट्राइक रेट मेंटेन करना उतना आसान नहीं है। एक सीनियर प्लेयर का रोल निभाया है आज धोनी ने। रोहित शर्मा के ऊपर दबाव था पर आज बेहतरीन फुटवर्क, अच्छी टाइमिंग के साथ सहयोगी पारी खेली है रोहित शर्मा ने भी। मुरलीधरन अभी भी बॉलिंग कर रहे हैं,
कोई भी ऐसा बिग ओवर अभी तक आया नहीं है, तो एक दो ओवर के बाद मुझे लगता है कि चांस तो लेना ही होगा। बढ़िया शॉट, धोनी के इरादे अलग, एक दो ओवर नहीं, उनका इरादा यही कि इसी ओवर से इस तरह के चांसेस लिए जाए, और ये सही नीति भी है क्योंकि अब पांच विकेट हाथ में है, इस ओवर के बाद केवल छह ही ओवर और बचेंगे, कोशिश यही रहनी चाहिए कि लगभग 60 रन कम से कम और बनाए जाएं, और उसके लिए बहुत जरूरी होगा इस तरह के आक्रामक स्ट्रोक्स खेलना। आई अच्छी तरह सेट हो चुकी है, पिच से किस स्पीड से किस उछाल से बॉल आ रही है उसका अंदाजा अच्छी तरह हो चला है धोनी को, उसके हिसाब से अब शॉट्स खेल रहे हैं। और एक और बाउंड्री, 197 पांच विकेट पर भारत 44 ओवर्स के बाद। बहुत ही बढ़िया बैटिंग का मुजाहरा किया है धोनी ने, केवल 66 बॉलों पर 58 रन बना लिए हैं और 52 रन की पार्टनरशिप इन दोनों के बीच केवल 55 बॉल्स में, और किस तरह से विकेट के चारों तरफ स्ट्रोक्स लगाए हैं महेंद्र सिंह धोनी ने, और पॉजिटिव इंटेंट रहा है सबा, हाँ खास करके स्पिनर्स के खिलाफ, और ये एक बड़ा ही स्ट्रॉन्ग मैसेज कन्वे किया धोनी ने, आते ही मेंडिस पर प्रहार किया, बेहतरीन शॉट्स खेले, अच्छा फुटवर्क दिखाया और स्पिनर के रिदम को ब्रेक किया, उसके बाद मुरलीधरन को काफी आसानी से खेला, और बीच बीच में वो सिंगल्स बड़े ही शानदार तरीके से लिए धोनी ने। ये है वैगन व्हील धोनी का, ज़्यादातर जो रन आए हैं इनफैक्ट अच्छा बैलेंस दोनों ही तरफ, विद द स्पिन शॉट्स खेले हैं आज धोनी ने। रूम मिला था ऑफ स्टंप के बाहर, उसका पूरा फायदा नहीं उठा सके, ये रेयर मिसफील्ड देखने को मिली, लेकिन दो रन वहां पर थे ही। सर रोहित शर्मा का जहां तक सवाल है, मुझे पता नहीं क्यों लगता है उन्हें नंबर तीन पर बैटिंग कराई जानी चाहिए, और उन्हें कहा जाना चाहिए कि आप पूरे 50 ओवर तक वहां पर खड़े रहे, क्योंकि एक बार जब अंदाजा हो जाता है पिच का उन्हें, तो एक्सेलरेट भी बढ़िया कर सकते हैं वो। 200 रन पूरे हुए इस दो रन के साथ भारत के। हाँ मनिंदर, मैं बताता हूँ आपको ऐसा क्यों लगता है, क्योंकि इस युवा प्लेयर के पास बहुत ज़्यादा टाइम है, इसलिए लगता है कि पेस बॉलर्स को चाहे कैसा भी विकेट हो, फास्ट विकेट हो या फिर किसी भी और तरह का विकेट हो, वहाँ पर काफ़ी वक्त मिलेगा रोहित शर्मा को खेलने के लिए। जिस तरह से आज पारी खेली, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है, फीलिंग ये रहती है कि बहुत ज़्यादा टाइम है शॉट्स खेलने के लिए। एक और इनसाइड आउट शॉट यहाँ पर रोहित शर्मा का, इस बार बेहतरीन तरीके से गैप क्रिएट किया वहाँ पर लॉन्ग ऑफ और कवर के बीच से, शानदार शॉट, थोड़ी सी जगह बनाई थी, बेहतरीन टाइमिंग। ये है प्रतिभा इस युवा प्लेयर में, क्वालिटी शॉट, सिचुएशन के हिसाब से अब तेज रन बनाने की जरूरत। कितना बढ़िया पैर बाहर निकाला था, पूरा बॉल की तरफ लेके गए थे, ओह, और यही वजह है कि बार बार उन्हें मौके दिए जा रहे हैं। स्क्वीज करके शॉट को खेला, थोड़ा बहुत भाग्यशाली जरूर रहे, पर बहुत ज्यादा स्क्वायर है वहां पर थर्ड मैन फील्डर। एक और बाउंड्री रोहित शर्मा के नाम, 32 पर पहुंचे रोहित शर्मा, केवल 31 बॉलों का उन्होंने सामना किया है। इंटेंट तो वही था उस तरफ खेला जाए, लेकिन इतना फाइन खेलने की कोशिश नहीं थी जितनी फाइन ये बॉल गई, लेकिन कभी कभी फायदा हो जाता है इस तरह से अगर थिकिश एज लगे। एक बाउंड्री और मिली रोहित शर्मा को, तीन बाउंड्रीज लगा चुके हैं अपने 32 रन के स्कोर में। बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनरशिप इस समय रोहित शर्मा और कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी के बीच चल रही है। इस बार जोरदार स्ट्रोक लगाने की कोशिश, धीमी गति से फेंकी हुई ये बॉल थी और कोई परेशानी नहीं वहां पर फील्डर को, और एक और विकेट आउट भारत की, कप्पू गिदेरा के फील्डर। इंटेंट यहां पर कुछ ज्यादा ही एग्रेसिव था, डिसीव कर दिया वहां पर चेंज ऑफ पेस से थुशारा ने, ऑन साइड में खेलना चाह रहे थे, मोटा बाहरी किनारा लगा, बॉल सीधी हवा में और आसान सा कैच पकड़ा कप्पू गिदेरा ने। ज्यादा ओवर्स बचे नहीं है, ज्यादा गेंदे बची नहीं है, एक जोरदार शॉट लगाने का प्रयास यहां पर, हवा में बॉल बहुत ज्यादा, कीपर संगकारा उनके उसके नीचे, और एक बड़ा ही मुश्किल कैच होता है पर आसानी से लिया इस बार संगकारा ने। एक और विकेट भारत का गिरा, हरभजन सिंह आउट हुए।
229/7 भारत। किसी तरह की पोजीशन में नहीं थे ये शॉट खेलने के लिए, लेकिन इस समय इसी तरह के शॉट बनते हैं, अगर एक दो हिट्स भी लग जाए तो अच्छा स्कोर खड़ा किया जा सकता है। बिल्कुल सही कहा, क्योंकि बॉल ऊपर हिलती रहती है और इस तरह के वातावरण में स्पेशली सो किसी के लिए भी इतना आसान नहीं इस तरह के ऊंचे कैचेस पकड़ना। 7 विकेट आउट हो चुके भारत के 229। लगाई दिए हिट और सीधा फील्डर के हाथ में, अब ये कैच देकर बहुत ही खुशी होंगे कैप्टन जयवर्धन। तीसरी विकेट अजंता मेंडिस के लिए, लेकिन इस समय पर धोनी की विकेट लेना बहुत जरूरी था श्रीलंका के लिए, इंपॉर्टेंट विकेट कहना होगा। टाइम नहीं कर पाए ठीक से बॉल को, इंटेंशन तो बिल्कुल सही थी और यह 8वां झटका भारत के लिए। काफी निराश खुद से महेंद्र सिंह धोनी, लेकिन बहुत बढ़िया इनिंग्स, 76 रन बनाए धोनी ने 229/8 भारत। और अजंता मेंडिस एक हैट्रिक के कगार पर, हैट्रिक लेने के कगार पर, इस समय 2 बॉल पे 2 विकेट। पहले हरभजन सिंह, उसके दूसरी वाली बॉल पर ही कप्तान धोनी का विकेट लिया। जोरदार शॉट खेलने की कोशिश, अपने प्रयास में सफल हुए नहीं महेंद्र सिंह धोनी। अब आए बैटिंग करने के लिए जहीर खान, 229/8 भारत। एक स्लिप और एक स्लिप पॉइंट बनता है यहाँ पर, हैट्रिक का मौका है और टेल एंडर बैटिंग कर रहे हैं, अगर इस तरह से दबाव बनाए। ओ बहुत बढ़िया बॉल, स्टंपिंग किया था वहां पर, तीसरे एम्पायर की, टीवी अंपायर की मदद यहां पर ली गई है और एकदम से रिदम में फर्क, बॉलिंग में फर्क, पैर हवा में जरूर था लेकिन सही समय पर नीचे आ गया, इसलिए यहां पर कोई नुकसान नहीं होना चाहिए भारत को। स्ट्रेच करके खेलने की कोशिश की थी, लेग स्पिन डाली वहां पर मेंडिस ने, बीट जरूर कर दिया था, थोड़ा बहुत ओवर बैलेंस हो गए थे वहां जहीर खान पर, समय काफी था पैर वापस रखने का पॉपिंग क्रीज में। नॉट आउट का निर्णय यहां पर थर्ड अंपायर द्वारा सही निर्णय। फिर से यॉर्क कराने की कोशिश थी लेकिन सही लेंथ पर बॉल गई नहीं। जी हां, ठीक है, वनडे क्रिकेट में अप्रोच रहनी चाहिए कि ज्यादा रन आपकी बॉलिंग पर ना जाए, लेकिन हमने कितनी बार देखा है इंडिया की टीम मैच हारी है तो वो मिडिल ओवर्स में, जब विकेट नहीं मिले, जब एक पार्टनरशिप बनती चली गई है ऑपोजिशन टीम की, वहां पर देखना होगा कि आज किस तरह की अप्रोच रहती है। क्योंकि धोनी ने भी ये बात कही है कि हरभजन से उन्हें एक्सपेक्टेड है कि वो विकेट लेके दे उन्हें। अच्छी बॉल, बहुत बढ़िया बॉल, और पहले ही फैसला कर लिया है जहीर खान ने कि रन तो भागना ही है, चाहे बॉल विकेट कीपर के पास जाए। और ठीक अप्रोच भी है, अगर बाउंड्री ना मिले तो कम से कम बॉल वेस्ट तो ना हो। 20 अतिरिक्त रन दिए हैं अभी तक श्रीलंका ने अपनी इस इनिंग्स में, जिसमें से 11 वाइड्स के जरिए मिले हैं। आखिरी बॉल 50वें ओवर की, जोरदार हिट लगाने की कोशिश लेकिन टाइम नहीं कर पाए और सीधा मुरलीधरन के हाथों में। तो 238 रन का टारगेट रखा है भारत ने श्रीलंका के लिए 50 ओवर्स में, और जिस तरह से ये पिच खेल रही है मुझे तो लगता है कि बहुत इंटरेस्टिंग मैच होगा। इस तरह से 9 विकेट गिरा भारत का। जहीर खान फुल टॉस बॉल पर शॉट खेलना चाह रहे थे पर सीधा बॉल जो है वो हवा में गई और यहां पर मुरलीधरन ने एक आसान सा कैच पकड़ा, तो इस तरह से 9 विकेट गिरा भारत का। जहीर खान आउट हुए 237/9 भारत 50 ओवर की समाप्ति पर। जहीर खान एक रन बनाकर पवेलियन वापस, तो यहां पर चुनौती है भारत की 238
जो कि श्रीलंका को बनाने होंगे 50 ओवर में। आपकी स्क्रीन पर वो एक महान बल्लेबाज जो कहा जाता है कि 39 साल के नौजवान हैं, 419 वनडे मैचेस खेल चुके हैं, 12,711 रन, 32.76, 90 का स्ट्राइक रेट, 189 का उनका बेस्ट स्कोर। और उनके साथ ओपनिंग करने आए हैं वो खिलाड़ी जो खेलते हैं युवराज सिंह की टीम से आईपीएल में, और 228 वनडे वो भी खेल चुके हैं। और निश्चित तौर पर क्या हम ये मान लें कि जयसूर्या के बिना भी जयवर्धने और संगकारा ने अकेला चलना सीख लिया? बिल्कुल सीख लिया है, और आपके दोनों खिलाड़ियों की एवरेजेस देखी, 32 के लगभग की एवरेज थी शरद जयसूर्या की और 36 के लगभग की एवरेज थी संगकारा की। लेकिन अगर कितने मैचेस इन खिलाड़ियों ने जिताए हैं वो निकाले जाएं तो वो काफ़ी ज़्यादा होंगे। सो यही मैं बात कर रहा था कि हिंदुस्तान में आपने कितने रन बनाए हैं, क्या आपकी एवरेज है, उसके ऊपर ज़्यादा तवज्जो रहता है। लेकिन श्रीलंका में ये चीज़ नहीं है, वहाँ पर आपने कितने मैचेस जिताए हैं, आप कितने बड़े मैच विनर हैं, उस पर ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। प्रवीण कुमार बॉलिंग का भार संभालेंगे, दो स्लिप कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने उन्हें दी हैं। ऑन साइड पर 3 खिलाड़ी, ऑफ साइड पर 6 गेंदबाजी करेंगे उस चट्टान को जिसे भेदना आसान काम नहीं। सनत जयसूर्या आज भी उसे एक डेब्यूटेंट की ललक उनके अंदर देखी जाती है, हर मैच में परफॉर्म करने की इच्छा, वो कहते हैं फायर इन द बेली, अगर आप सोचते हैं आप कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं। 238 रनों की दरकार 50 ओवर्स की। प्रवीण कुमार को नई गेंद हमेशा इसलिए भी थमाई जाती है क्योंकि हवा का सबसे अच्छा इस्तेमाल वो कर सकते हैं, हवा में तैरती है उनकी गेंद। और देखिए पढ़ने के बाद जहीर खान पिछले मैच में 4 विकेट्स ली थी, पूरी तरह से कमर तोड़ दी थी श्रीलंका की बैटिंग की। इस बार खराब बॉल और वही चीज संगकारा ने इस बार की जहीर खान के ऊपर, और लेंथ में तब्दील करने पर मजबूर किया, पिछली बॉल पर ऑफ स्टंप के बाहर वॉक कर गए थे। और इस बार वही बात जहीर खान के जहन में रही, तो बहुत ज्यादा रूम दे दिया ऑफ स्टंप के बाहर। इस बात का बहुत ख्याल रखना होगा, बहुत ज्यादा डिसिप्लिन से बॉलिंग करने की जरूरत है क्योंकि केवल 4 ही बॉलर हैं। जी हां, और अब सफलता दिलाई प्रवीण कुमार ने भारत को 5वें ओवर की पहली गेंद पर, बड़ा झटका श्रीलंका को। बहुत ही बढ़िया बॉल थी, अच्छी लेंथ की बॉल थी, बैक फुट पर खेलना चाहते थे। और यही बात हम कर रहे थे पदम, कॉन्सेंट्रेशन की भी एक सीमा रहती है और काफी आज इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं, फिर से कॉन्सेंट्रेशन में कमी आई। कोई गलती नहीं की विकेट कीपर ने, विकेट के पीछे महेंद्र सिंह धोनी, और अब नयन मोंगिया के साथ हाइस्ट विक्टिम्स उनके हो चुके हैं। वो नयन मोंगिया को सरपास कर गए हैं, 155 हो गए इनके, नयन मोंगिया के 154 थे। हाइस्ट डिसमिसल धोनी के नाम, सनत जयसूर्या 13-18 पर 1 श्रीलंका। जहीर खान के साथ ये हमेशा से दिखा है कि हल्के सा दबाव उन पे बनता है तो फिर वो बात नजर नहीं आती, जितने बड़े वो बॉलर हैं, जितनी बढ़िया उनकी रिदम है, जितना अच्छा उनका बॉल रिलीज होता है शायद ही दुनिया में किसी बॉलर का होता हो। इस बीच बहुत बढ़िया बॉल, वेल डन जहीर खान, इसी बात के लिए जाने जाते हैं जहीर खान। और यही बात हम कर रहे थे, सो मेरा जो सोच रहा था बिल्कुल गलत निकला पदम, बहुत अच्छी बॉल अंदर की तरफ इस बार लाए कमेंटेटर्स कर्स। और यहां पर अशोक होते तो उनका एक ट्रेडमार्क डायलॉग होता है ऐसे में, किस ऑफ डेथ वो कहते। गेंद का शेप देखिए, वेल बोल्ड, खूबसूरत गेंद। ये फिटनेस का भी कमाल है, जब आपकी फिटनेस लेवल इतनी ऊंची हो तभी आप इस तरह की वापसी कर सकते हैं। बहुत बढ़िया बॉल थी, बहुत इंपॉर्टेंट विकेट भारत के लिए, दूसरा झटका श्रीलंका के लिए, 26 रन के स्कोर। बीच बीच में दी गई लूज डिलीवरीज की भरपाई भारत ने की है, 2 विकेट चटकाकर, और नंबर 3 की जगह आज नंबर 4 पर बल्लेबाजी करने आए हैं श्रीलंका कप्तान। 31 साल की उम्र, 281 मैचेस, 7,708 रन, 33.66, 76.7 का स्ट्राइक रेट, 128 का बेस्ट। ऐसी परिस्थितियों में ये की विकेट हूं, बहुत मजा आने वाला है पदम, अच्छा खासा दबाव इस समय। हम बात कर रहे थे कि 3 मेन बैट्समैन है, जयवर्धना, जयसूर्या और संगकारा, इनमें से अगर 2 विकेट्स जल्दी आउट कर देती है भारत की टीम
तो फिर वो दबाव जिसकी जरूरत है वो बनाने में कामयाब होगी और उनमें से अब दो विकेट आउट कर दिए। दोनों ही ओपनर्स पवेलियन वापस लौट चुके हैं, दो मैच विनर्स वापस लौट चुके हैं। और अगर आपको पांचवें बॉलर पर से, जो कि चार टुकड़ियों में भी बांटा जा सकता है, अगर वहां पर से आपको प्रेशर हटाया, निश्चित तौर पर शुरू में दो तो शुरुआती झटके देने ही थे जो मिल चुके। बहुत अच्छी बॉल थी, इससे पहली बॉल बाहर निकालने की कोशिश की थी, बहुत ज्यादा रूम दे दिया था, लेकिन उसके बाद अंदर लाया, कितने ज्यादा अंदर आई है बॉल, पूरी तरह से चकमा दे गई है बॉल संगकारा को। वहीं क्रीज पर खड़े खड़े खेला और उसका खामियाजा उन्हें भुगतना पड़ा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट विकेट जहीर खान के द्वारा भारत को संगकारा। जिस तरह का विकेट मिला है इस बार श्रीलंका में, एक कुछ ज्यादा ही कम स्कोर पर आपकी टीम आउट हो गई तब चेस करना आसान हो जाता है, पर अगर 200-200 से ऊपर स्कोर हो गया तो मुश्किल होता है यहाँ पर चेस करना। कपू गेदरा का ये शानदार शॉट कितने आसानी से पिक किया, एक एग्रेसिव शॉट यहाँ पर, छक्का, पहला छक्का श्रीलंका की पारी से, 12 रन पहुंचे कपू गेदरा। हैरान कर दिया सबको ये शॉट लगा के, जिस तरह से मुसीबत में थे बिल्कुल देखा कि इनस्विंग आया और फ्री हिट, हालांकि मिस कर जाते तो क्लोज हो जाता ये मामला, पर कुछ तो भाग्य साथ देगा बहादुर का। उस समय 6 रन मुझे लगता है कि काफी प्रेशर निकला है। अगेंस्ट द लाइन उस शॉट को खेला था, काफी हाईली रेटेड है कपू गेदरा श्रीलंका में, और इसी वजह से खूब सारा मौका मिल रहा है एक दिवसीय मैचेस में कपू गेदरा को। इसके पहले दो तीन मैच विनिंग पारी खेली है, युवा प्लेयर है, नंबर 3 पर आए हैं आज बल्लेबाजी करने के लिए, और एक बहुत बड़ी चुनौती यहां पर श्रीलंका के लिए, 238 का टारगेट। इस बार स्लो डिलीवरी और आउट, प्रवीण कुमार को एक और विकेट, धीमी गति की बॉल डाली थी, चेंज ऑफ पेस, क्रॉस खेल के कुछ ज्यादा ही शफल कर आ गए टॉस स्टंप पर, वहां से ऑन साइड में खेलने की कोशिश की और प्लम्ब LBW, तो ये तीसरा विकेट गिरा श्रीलंका का 37-3। पूरा एक्सपीरियंस दिखाया प्रवीण कुमार ने, देख लिया था कि शफल करके ऑन साइड में खेलते हैं, बिल्कुल रिलीज किया, बैक ऑफ द हैंड डिलीवरी जिस तरह से कहते हैं, और बिल्कुल प्लम्ब पाए गए, धीमा गेंद, पहले बैट आगे निकल गया, बॉल बाद में आया, बहुत चला गेंदबाजी और पूरी तरह से भारत को मुझे लगता है कि आगे कर दिया है प्रवीण कुमार ने। तीसरा बड़ा विकेट, 37-3 श्रीलंका। तो होम टीम इस समय स्ट्रगल कर रही है, श्रीलंका का स्कोर है 37-3, अभी भी चाहिए श्रीलंका को 201 रन जीत के लिए। चमारा सिल्वा आए हैं बल्लेबाजी करने के लिए, 28 वर्षीय, 55 मैच, 30.77 का एवरेज, अगर इसी एवरेज से यहां पर रन बनाते हैं या फिर अपने कप्तान को सहयोग देते हैं तभी मुझे लगता है कि श्रीलंका इस खराब स्थिति से उभर पाता है। इस तरह से बोल्ड किया प्रवीण LBW, माफ कीजिएगा, किया प्रवीण कुमार ने कपू गेदरा को। स्लो बॉल का फायदा ही तभी है कि बिल्कुल लेंथ और लाइन सही रहे, तभी आप चकमा दे सकते हैं एक टॉप ऑर्डर बल्लेबाज को। लाइन आते ही चमारा सिल्वा को प्रेशर में डाला है, तो अब फिर से एक साझेदारी बनानी होगी जयवर्धना, दूर है काफी, 7 रन जरूर आए इस ओवर में, एक छक्का जो पहला छक्का लगा है श्रीलंका की तरफ से इस सीरीज में, उसके एक गेंदबाज ही समझ नहीं पाए स्कोर वन को। तो प्रवीण कुमार की सराहना करनी होगी सभा, क्योंकि जो एक्सपीरियंस है 4-5 साल फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलने का, वो पूरा इस्तेमाल में लाए इस बार। दो रन यहां पर आसानी से लिए कप्तान जयवर्धने ने, 8 ओवर की समाप्ति पर 40-3, 9 ओवर की समाप्ति। अपील और आउट, एक और विकेट, बिली डॉक्टरोव बहुत जल्दी आउट दे देते हैं कई बार, ये मुझे लगा कि काफी करीबी मामला था, एक बार रिप्ले देखना होगा इसके ऊपर, देखा ये बॉल कहां पर पिच की थी, क्या रेड जोन के बाहर या रेड जोन के अंदर, पैर आगे निकाला नहीं यहां पर विकेट पर, जोन के अंदर बॉल लगी थी,
इतना ज्यादा एंगल क्रिएट किया नहीं था यहाँ पर बॉल ने, मुझे लग रहा है कि अगर पैड नहीं होता तो निश्चित से बॉल जो है वो स्टंप पर लगती, क्योंकि पैर आगे निकाला नहीं था वहां पर चमारा सिल्वा ने। बिली डॉक्टर कोई भी परेशानी हुई नहीं। एक और LBW, श्रीलंका का चौथा विकेट गिरा 40-50, चमारा सिल्वा एक रन बनाकर वापस। अब बैड लक कह सकते हैं पर दिलशान के लिए अच्छी बात, तीन चौके लगा चुके हैं। अंदर गेंदबाजी इस बार एज, धोनी ने एक और कैच लपका, श्रीलंका का पांचवा विकेट गिरा 58 के स्कोर पर, और अब निश्चित तौर पे भारत ही इस मैच में फेवरेट्स, क्योंकि तिलक रत्न दिलशान वापस पवेलियन लौट रहे हैं। कमाल की बॉलिंग, ये कटर था जो लेग कटर जिसे कहते हैं, बिल्कुल ऑफ स्टंप के ऊपर और बाहर की तरफ निकाला था और कोई जवाब नहीं था उसका दिलशान के पास, और कोई गलती नहीं कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी ने। बहुत बढ़िया दिन धोनी के लिए, शानदार 76 रन बनाए थे और ये दूसरा कैच इस इनिंग्स में उनका। तिलक रत्न दिलशान 16-58 पर 5। ये पांचवा विकेट श्रीलंका का, तिलक रत्न दिलशान पीछे लपक लिए गए। महेंद्र सिंह धोनी के लिए 156वां डिसमिसल मैच के दौरान, उन्होंने नयन मोंगिया के 154 डिसमिसल्स के रिकॉर्ड को तोड़ा जो भारत के किसी भी विकेट कीपर के लिए सबसे ज्यादा है। हालांकि इसमें से 6 डिसमिसल्स उन्होंने एशिया 11 के लिए खेलते हुए लिए हैं। और यहां पे चमिंडा वास जो काफी अनुभवी खिलाड़ी हैं, लेकिन लग रहा है कि ये काफी मुश्किल हो सकता है उनके लिए, क्योंकि रन भी बहुत चाहिए, रन रेट भी धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है और विकेट भी उतना आसान नहीं है खेलने के लिए। आज वो 400 विकेट्स ले सकते थे अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में, एक दिवसीय क्रिकेट में, लेकिन वो नहीं कर पाए, तो शायद उसकी भरपाई करें बैट के साथ। बल्लेबाज के तौर पे 2000 से ज्यादा रन बना चुके हैं। यहां पे मुनाफ को जरूरत है कि उन्हें ज्यादा बॉलें खिलाएं। अभी तक तो ये काम बहुत बढ़िया किया है भारतीय बॉलर्स ने, बिल्कुल विकेट टू विकेट बॉलिंग रखी है, लेकिन अभी भी उसी आइडिया से बॉलिंग करते रहना होगा, क्योंकि ज्यादा विकेट लेने की कोशिश करने की जरूरत नहीं है। बॉल अच्छी खासी मूव कर रही है, पिच से भी थोड़ी सी मदद मिल रही है, और कोलंबो में हमेशा देखा है कि जब लाइट्स के अंदर जब बॉलिंग की जाती है तो बॉल सीम अराउंड करती है, लाइन लेंथ अच्छी रखें, बाकी बॉल खुद ब खुद कर रही है। 17 ओवर के बाद श्रीलंका 5 विकेट के नुकसान पर 58। इस बीच बॉलिंग में परिवर्तन, हरभजन सिंह बॉलिंग पर लाए जा रहे हैं। बिल्कुल, बहुत फर्क तो पड़ता ही है जब आपके पास इस तरह के बॉलिंग कोच हो जो इसी तरह की सटीक लाइन लेंथ से बॉलिंग करने के लिए जाने जाते थे। डिसिप्लिन्ड बॉलिंग यहाँ पर, ये देखना रोचक है कि कैसी फील्ड दी है महेंद्र सिंह धोनी ने हरभजन के लिए, खासकर अब जब चमिंडा वास स्ट्राइक पे आए तो उम्मीद है कि थोड़ी सी आक्रामक फील्ड सेटिंग्स रखेंगे, क्योंकि जब मौका मिला है अपने विपक्षी टीम को धराशायी करने का तो उन्हें बिल्कुल पूरी तरह से मैच से बाहर निकालना सबसे जरूरी होना चाहिए, और कोशिश यही रहनी चाहिए कि विकेट ले। लेकिन जो पहली बॉल की थी उसमें मैं सहमत हूँ, जो फील्ड इतनी ज़्यादा अटैकिंग नहीं लगाई, क्योंकि एक बार रिदम बॉलर पकड़ ले उसके बाद अटैकिंग फील्ड लगाई जा सकती है, और जयवर्धने को अगर सिंगल दे भी दे तो भी एतराज़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि जितना क्लीन बॉल, बेहतरीन डिलीवरी, अंदर की तरफ आई थी ये बॉल, कुछ पता नहीं चला चमिंडा वास को इसके बारे में, और एक और सफलता भारत के नाम। बहुत ही बढ़िया गेंद, इसे कहेंगे बल्लेबाज के नजरिए से लुकिंग लंदन टॉकिंग टोकियो। गेंद कहीं और थी, बल्ला कहीं और था, शानदार गेंदबाजी। दूसरे ही गेंद पे हरभजन सिंह ने अपना पहला विकेट लिया, और देखिए खुशी का इजहार करते हुए। इसी के साथ ही श्रीलंका और भी मुश्किलों में, 59 के स्कोर पर 6 विकेट उनका गिरा, चमिंडा वास बिना कोई रन बनाए। काफी फिट बच गए, ये जोरदार अपील और इसी के साथ आउट, और पहली सफलता युवराज सिंह।
जी ऐसे ये इसको कहते हैं शो मैनशिप और इसी के लिए जाने जाते और इससे कहीं ना कहीं विज्ञापन भी मिलते विज्ञापन की तो पता नहीं पर बहुत बढ़िया आम बॉल ये देखिए किस तरह से ज्यादा उंगली को घुमाया नहीं और अंदर ही आती चले गई गेंद लंबी टांग से खेले नहीं कुलासेकर तो जो जीवन दान मिला था पिछली गेंद पे उसका फायदा बिल्कुल नहीं उठा पाए हालांकि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जो है ऑफ स्टंप के बाहर है ऐसा माना जाता है पर अंपायर जो है वो युवराज की अपील से काफी ज्यादा प्रभावित हुए ये देखिए हरभजन सिंह और युवराज अपना अंदाज 94% श्रीलंका कुलासेकर आउट होते हुए लेकिन अच्छी बात यह है कि उसके बावजूद पेशेंस नहीं खोई और इस बीच एक और चांस वहां पर इस बार युवराज सिंह थे फील्डर जो कि दुनिया के बेहतरीन फील्डर्स में से माने जाते हैं देखना यह होगा मनी कि कितना मुश्किल है चांस था क्या उन्होंने चार रन रोके हैं या क्या छोड़ा और ब्यूटीफुल अटेम्प्ट मगर जब युवराज सिंह हैं और गेंद तक पहुंचे हैं तो कैच बनता है इस तरह के कैचेस युवराज ने पकड़े हैं अपने क्रिकेटिंग जीवन में लेकिन बहुत मुश्किल था क्योंकि इतनी तेजी से सर के ऊपर से जा रहा था कि आंखें भी जमाए नहीं रख सकते थे बॉल के ऊपर वेल बॉल जहीर खान एक बार फिर वही किया जो एक तुरुप का एक काम करता है उनके कप्तान खुश होंगे उनके मित्रगण खुश होंगे टीममेट्स खुश होंगे और निश्चित तौर पर भारतीय फैंस के लिए खुशखबरी क्या बात है वेल बोल्ड बहुत ही बढ़िया यॉर्कर पूरी तरह से छकाया तुषारा को जिन्होंने बहुत ही बढ़िया इनिंग्स खेली और थोड़ा सा दबाव में जरूर लाए भारतीय टीम को लेकिन ये रिवर्स स्विंग वहां पर मिली और ब्रिलियंट बोले जगह बनाकर स्ट्रोक खेलने की कोशिश थी लेकिन पूरी तरह से चूके और बहुत इंपॉर्टेंट विकेट जरूरत नहीं कुछ कहने की वहां पर क्योंकि गेम से तो जवाब दे ही दिया था आठवां विकेट खोया श्रीलंका ने 175 रन के स्कोर बहुत देनी होगी जयवर्धना पूरी तरह से फिट नहीं है रनर के साथ बल्लेबाजी कर रहे हैं 110 गेंदों में 94 रन 6 चौके 1 छक्का 40 रन चाहिए 27 गेंदों में श्रीलंका को और विकेट नंबर 9 भारत के लिए वो शॉट जो उनको रन देता आ रहा था फाइनली उसी शॉट पर उनका पतन भी हुआ यही विकेट भारत को कप्तान जयवर्धन ने लौटे पवेलियन यॉर्कर लेंथ की गेंद को फिर से पैडल शुरू करना चाहते थे पूरी तरह से बैट में नहीं आई बॉल ऑफ स्टंप के काफी भार से उठाया था बहुत बढ़िया कैच प्रवीण कुमार की जबरदस्त कैच आसान नहीं होता उल्टा भाग के ऐसे एडजस्ट करना पर पेस नहीं थी बॉल में जिसके कारण कैच पकड़ा गया आरओजी सीके के दो पहलू मगर बेहतरीन पारी 94 रनों की कप्तान जयवर्धन द्वारा 192 पे 9 श्रीलंका अब क्रीज पर बल्लेबाजी करने आए हैं वो जिनके आते ही युवराज सिंह जरूर मुस्कुराने लगते हैं और गेंदबाज भीड़ जमा कर लेते हैं कप्तान के पास कि मुझे गेंदबाज बना दीजिए थोड़ी देर के लिए क्योंकि कोई बड़ा प्राइस टैग अपने विकेट पर नहीं लगाते हैं वक्त जाया नहीं करते इधर या उधर कर देते हैं ये शुरुआत से उनका एक स्पेशल फीचर रहा उनकी बल्लेबाजी का और खैर अब मेंडेस क्या कर पाएंगे ये देखना है हालांकि ये कहा है उन्होंने कि मैं अपनी बल्लेबाजी भी इंप्रूव करना चाहता हूं पर मुझे तो लगता है कि कप्तान को बोलना चाहिए उन्हें कि बिल्कुल गेंदबाजी पर ध्यान दें कोई जरूरत नहीं है बल्लेबाजी में समय बर्बाद करने के लिए सीखें कुछ मुरलीधरन से कहीं वो मुरलीधरन से बल्लेबाजी तो नहीं सीखने लगे ये इस तरह से विकेट मिला है बहुत बढ़िया कैच बड़ा मजेदार आंकड़ा है बता दूं कि मुरलीधरन के 312 मैचेस जो खेले हैं वनडे में 535 रन उन्होंने आज तक बनाए हैं और 478 विकेट लिए हैं तो विकेट्स कभी भी रनों से ज्यादा हो सकती है उनकी एक शख्सियत हैं जिनके विकेट उनके रनों से ज्यादा हैं आपसे मैं सवाल पूछना चाहूंगा बता सकते हैं या हम आपको बताए थे अगर आप दर्शक हमारे सुन रहे हैं तो हमसे जुड़िए 0120248102103104 अगर आपके पास जवाब है तो बताइए वो कौन से ऐसे गेंदबाज है जिनकी विकेट्स उनके रनों से ज्यादा हैं थोड़ी देर मैं और अतुल यहां पर शांत रहेंगे और जवाब आपको नहीं बताएंगे हिंट वो एक भारतीय है
मात्र औपचारिकता यहां पर लगती हुई भारत के लिए। ओ यॉर कराने का बेहतरीन प्रयास इनसाइड एज, मगर फील्डर वहां पर चुस्त, सिर्फ एक रन लेने दिया। अमर ने खेल दिया ये वो शॉट जो अतुल कहते हैं, वो बखूबी खेलते हैं, ब्रिलियंट ट्राई, मगर विकेट नहीं मिला वहां पर। नतीजा कई बार आपके हाथ में नहीं होता, आपका एफर्ट आपके हाथ में होता है। विराट कोहली ने दर्शनीय एफर्ट वहां पर, बहुत बढ़िया और बहुत ही जबरदस्त फील्डर हैं विराट कोहली, पूरी कोशिश की है। हालांकि मुनाफ पटेल थोड़े निराश लग रहे हैं, पर अगर मुनाफ पटेल कैच की तरफ जा रहे होते तो मुझे लगता है कि 10 यार्ड भी नहीं होते बॉल के पास। कहीं ना कहीं घूम फिर कर मन्नी और अतुल मुनाफ पटेल की फील्डिंग पर आई जाते हैं और बेहतरीन एफर्ट, यू कांट टेक एनीथिंग अवे फ्रॉम दैट। चतुराई भरी गेंदबाजी वहां पर, देख लिया था मुरलीधरन बाहर निकल रहे हैं। कैच लोअर मन यहां पर एक बेहतरीन आइडिया ना होगा? मुझे तो लगता है कि श्रीलंका की तरफ से अच्छा आइडिया होगा कि अब बिल्कुल रन बनाने ना जाएं और पूरे 50 ओवर खेल के पूरे आउट ना हो, इससे एक मुझे लगता है कि अच्छा संकेत जाएगा। क्लीन बोल्ड फाइनली मुनाफ पटेल को मिला आखिरी विकेट और भारत को मिली 33 रनों से जीत। महेंद्र सिंह धोनी और उनकी टीम को जीत जरूर मिली है, मगर श्रीलंकन टीम हारी नहीं है। एक समय ऐसा लगता था कि मानो 35वें ओवर तक भारत जीत जाएगा, मगर जिस तरीके की बल्लेबाजी उनके कप्तान महिला जयवर्धने ने की है, उनका साथ दिया तुषारा ने, और काबिले तारीफ एफर्ट कहा जाएगा एक नीरस लगने वाले मैच में। एक ऐसा मैच जो लगता था कि भारत की झोली में है, सिर्फ दरकार थी कि कब खत्म हो जाएगा मैच, सिर्फ देखना यह था कि कब वो 3 विकेट गिर जाएंगे, मगर ऐसा हुआ नहीं। मुथैया मुरलीधरन बने मुनाफ पटेल का शिकार, भारत को जीत मिली 33 रनों से। ये देखिए जिस स्टार्ट की हम बात कर रहे हैं वो ये है, 13 रन पर सनत जयसूर्या, 9 पर संगकारा, कपू के डेरा 12, 94 रन बेहतरीन पारी जयवर्धने द्वारा उन्हें साथ मिला, तुषारा का 30 रनों पर और मेंडिस नाबाद, यहां पर भी भारतीय गेंदबाजों ने आउट नहीं कर पाए। प्रवीण कुमार 2 विकेट, जहीर खान 3, ब्रिलियंट एनालिसिस, 10 ओवर 3 मिनट 23।